पास आकर जुदा वो हर दफा हो जाता है पास आकर जुदा वो हर दफा हो जाता है गर जो दूर होता है तो बेवफा हो जाता है उस जालिम को मेरे जूट से है जाने कितनी मुहबब जुबा पे सच लाता हूँ तो खफा हो जाता है और है खुद पे गुरूर उस भीड का हिस्सा नहीं हुमें है खुद पे गुरूर उस भीड का हिस्सा नहीं हुमें हम जिधर को चल देते हैं रास्ता हो जाता है और क्या ये जरूरी है कि उसकी तलास में हम निकले घर से क्या ये जरूरी है कि उसकी तलास में हम निकले घर से एक पत्थर को ही पूझ दे तो देवता हो जाता है यू तो बड़े सुकून से उसके रूठने पर वक्त कितना लंबा हो जाता है और घंटो इन्तजार रहता है उससे एक गुफटगू की खातिर सामना होने पर होट बेजुबा हो जाता है और जैसा कि रहात इंदोरी ने कहा है कि गजल सुनने सुनाने के लिए थोड़ा सा कि कभी हमें भी आजमा कर देख लेना कभी हमें भी आजमा कर देख लेना दिल ना देना कुछ वक्त बिता कर देख लेना और ऐसा नसा चड़ेगा कि उतर न पाएगा उम्र भर पीना मत बस होटों से लगा कर देख लेना कुछ साम मिलना हमसे या कुछ राते ही गुजार लो याद बस हमी आएंगे तुम लाक भुला कर देख लेना और नहीं होता ये हुनर महबत का सब के पास हमसा नहीं मिलेगा कोई जितनी मर्जी आसिक बना कर देख लेना अगर थम जाएगी दुनिया थम जाएगी हवाय थम जाएगी शाहते भी बस अपने होट मेरे होटों से सठा कर देख लेना और वैसे तो लाक भंदी से रखते हैं खुद पे बेशर्म हम भी हो जाएंगे बस तुम एक दफा मुश्गुरा कर देख लेना और अंतिम दोसेर कि तुम्ही पे लिखा सब कुछ हर गजल तुम्हारे नाम की है मेरी डायरी का कोई भी पन्ना उठा कर देख लेना